सबसे पहले 3 फेज मेन पावर को RST टर्मिनल में कनेक्ट करो। फिर मोटर के वायर UVW में लगाओ। मोटर रेडी। स्पीड कंट्रोल के लिए 3 से 5 किलो ओम का पोटेंशियोमीटर 10 वोल्ट AVI और GND में कनेक्ट करो। और अगर फास्ट स्टॉपिंग चाहिए तो ब्रेकिंग रजिस्टर B1 और B2 में लगा दो। बस भाई हो गया कंप्लीट VFD कंट्रोल वायरिंग। Hey everyone, follow and subscribe to NextGen HVAC. Check out our YouTube, Facebook, and Instagram for the latest updates.